الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. ابتداء ہے اس قادر قیوم کے وبرکت نام سے جس کے قبضے میں ہماری زندگی ہے. تو آج کی اس تقریب کو میں انعقاد کرنے کے لیے باقاعدہ قرآن کریم کی تلاوت سے میں شروع کرنا چاہوں گا, جس کے لیے میں ملتمس ہوں دانیال صاحب سے. آپ تشریف لائیں اور قرآن پاک کی تلاوت سے لوکل کا آغاز کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان التوابا صدق الله العلي العظيم. किताब अल्लाह के पारों में खुदा का नाम है खालिद. बहुत शुक्रिया. ये थे हमारे दानियल साहब. अब मैं सरवर कौनैन पे नातियतन अकीदत पेश कर अकीदत के फूल नशावल करने के लिए मैं मुल्तमिस हूँ हमारे तालिब इल्म आतिफ साहब से. आप तशरीफ लाइए और अकीदत के फूल नशावल फरमाइए. خاتم المرسلين تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین ہے عقیدہ کل جہاں میں ہوا اس زمین میں ہوا آسمان کی. میں اس ٹیم کا شکریہ ادا کروں. بہت ریسنٹلی یہ ٹیم تقریباً میرے خیال ہے کہ ایک مہینہ قبل یہ آرگنائزیشن وجود میں آئی, اور انہوں نے اس ایک مہینے کے اندر وہ سارے کام کیے ہیں جو جس کا جو ہے نا وہ شاید ہمیں لگتا تھا کہ یہ ادارہ کرنے میں کسی حد تک ناکام رہے. ایک مہینے کے اندر ایسے ایسے اہداف کو انہوں نے اچیو کیے ہیں. تو مطلب میں لمبا چوڑا نہیں جانا چاہوں گا. میرا مراد ہے, میری مراد ہے ٹرپل ای آرگنائزیشن, جس کے جو ہمارے اکابرین ہیں, ممبرس ہیں, یہاں تشریف فرما ہیں, جس کے لیے میں یہ جو ہاسٹل حاضہ المرتضیٰ بوائز ہاسٹل سائنسٹیفک اینڈ اسلامک کا جو اکیڈمی ہے, اس سے اس کی طرف سے آپ سب کا صمیمِ قلب سے مشکور اور آپ کو ہم خوش آمدید بھی کہتے ہیں. تو میں راکر صاحب سے التماس کر رہا ہوں, آپ تشریف لائیے اور ایک کیا کہتے ہیں انٹروڈکشن سیشن کے ساتھ اس کا اپنے جو آپ جس مقصد کے لیے یہاں آئے ہیں اس طرف سبھی کو لے جائیے. جی کو ہو جائے ملائم تو جدھر چاہے ادھر پھیر. سب سے پہلے تمام ہمارے ممبران اور انتہائی واجب الاحترام فیض اللہ صاحب اور تمام اسٹوڈینٹس کو میری طرف سے السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ٹرپل ای کے بارے میں شاید آپ لوگوں کو فیس بک یا سوشل میڈیا کی وساطت سے معلوم ہوگا. ریسنٹلی ہم نے گانچھے میں بنائی. ویسے ہمارا ایم پورے جی بی کی طرف ہے, ہم کریں ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے, ہماری یوتھ کے لیے, ہماری کمیونٹی کے لیے. تو اسی حوالے سے ہم نے گانچھے میں کچھ ایکٹیویٹیز کی, تو اسی کے ہی ایک تسلسل سمجھنے ہم یہاں پہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوئے ہیں. چونکہ ہمارے پاس وقت کی تھوڑی کمی تھی, چونکہ کل میں نے خود آگے پاکستان کی طرف جانا ہے, پورا دن بیوزی رہے, تو ہم نے سوچا رات کو ہی کیوں نہ ہو آپ لوگوں کے ساتھ ایک انٹریکشن ہو جائے. کیونکہ ہمارے سینئرس بھی ہیں مختلف اداروں سے فارغ التحصیل ہیں. آپ میں سے اکثر شاید یہاں پہ میٹرک اور انٹر کے اسٹوڈنٹس ہوں گے, تو کچھ نہ صحیح کم از کم ایک دوسرے کا تعارف ہو جائے تو یہی ہمارے لیے میرے خیال میں ایک جو ہے نا فیوچر کے لیے ہمارے لیے ہیلپ فل ہو سکتی ہے. تو ماشاءاللہ اس تنظیم اور ادارے کے بارے میں میری پہلی سے خواہش تھی کہ آفاقی صاحب نے مجھے انوائٹ کیا تھا ان میں جو, اور آپ لوگوں کو یہ چیز بھی بتا دوں کہ آفاقی صاحب جیسے, فیض اللہ صاحب جیسے معلم آپ لوگوں کے سامنے ہیں, تو اگر اتنا ان سے استفادہ حاصل نہ کر سکے نا تو میں لکھ کے دیتا ہوں دنیا میں آپ کسی بھی ٹیچر سے کچھ بھی نہیں سیکھ سکتے.
और यही आप लोगों के पास टाइम में इन से ना दुनियावी लिहाज से, दीनी लिहाज से, अपनी इल्मी और फिक्री आप लोगों ने अपने आप को जो है ना एक इर्तिका या तब्दीली लानी है ना अपने अंदर, तो इनसे आप लोग जितना हो सके, जितना कोशिश है तो आप इनसे ज़्यादा सीखने की कोशिश करें। अच्छा, बाकी ये है ना कि आप लोगों की कैरियर काउंसलिंग के हवाले से मैं सिर्फ दो चार बातें बताना चाहूँगा कि कैरियर के हवाले से हम भी इसी स्टेज से गुजरे हैं, तो हमें कोई सीनियर या कोई टीचर नहीं मिला जो हमें कहे आपने इस स्टेज पे जाके आपने जो है ना अपने कैरियर को या अपने एम को अचीव कर लेना है। तो ड्यू हर किसी के साथ होता है। मैं बार बार जिक्र करता हूँ, हमारे जो मोहल्ले क्रमिंग का है ना, उसका मैंने एनालिसिस किया ना सर, तो उसमें 99% स्टूडेंट ऐसे थे जो मैट्रिक में कहीं और रास्ते पे थे, इंटर में कहीं और, फिर यूनिवर्सिटी में कुछ और अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जो है ना अभी वो कुछ और काम कर रहे हैं। तो इस तरह पढ़ने का बिल्कुल फ़ायदा नहीं है, ठीक है मैं जो इवन देखें ना, हम लोग एक मोबाइल लेना हो, ठीक है मैं जो एक सिम लेना हो, हम 1000 बंदों से पूछते हैं, हम शादी करना हो 10,000 बंदे से पूछते हैं, प्लाट चिलन मिलना ना चिलन मिलना, हम कितने बंदों से मशवरा लेते हैं। लेकिन स्टडी के हवाले से ना, नाती कैरियर के हवाले से, जो हमारी पूरी ज़िंदगी हमारा जान नहीं छोड़ती, तो उस हवाले से हम एक बंदे से पूछना गवारा नहीं करते या कोई हमें गाइड करना गवारा नहीं करते। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ना, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपकी लाइफ में कैरियर सिलेक्शन है। और इस हवाले से ना गवर्नमेंट की तरफ से हमारे पास कोई सपोर्ट है, ना प्राइवेट किसी की तरफ से, ना हमारे सीनियर की तरफ से, तो ये सबसे निगलेक्ट जो एरिया है ना, तो मेरे सब ख्याल में कैरियर काउंसलिंग है। तो इसके हवाले से हमें बहुत ज़्यादा सीरियस होने की ज़रूरत है कि हमने कौन से फील्ड चूज़ करना है, ठीक है मैं फ्यूचर में। कभी आप लोगों ने देखा है रेंडमली बगैर किसी पोस्ट के गोल हम मस्तर पर फुटबॉल के सोच दिखा भी, तो उसका कोई नतीजा भी नहीं निकलता ना। तो कैरियर भी यही है ना, आप बगैर कोई गोल सेट किए आप लोग किस तरह स्टडी कर सकते हैं अपने फील्ड में, आपको ये नहीं पता आपने क्या बनना है, ठीक है मैं जो। तो इस तरह आप रेंडमली स्टडी करते जाएंगे ना, तो एक बात याद रखें, ये आपके वक्त का भी जिया है, पैसे का भी जिया है, सबसे ज़्यादा अपने आपके साथ जुल्म है। यानी कि 25 साल तक एक बंदा अपनी डिग्री कंप्लीट करता है, उसके बाद आने एवरेज अगर एक बंदे की लाइफ स्पेन 70 ईयर हो, तो बाकी सारी ज़िंदगी वो इसी प्रोफेशन के साथ गुजारेगी। तो इसको जो है ना आप लोगों ने बड़े सोच समझ के साथ जो है ना गौर व खोज के बाद आप लोगों ने सेलेक्ट करनी है मैंने किस फील्ड में जाना है। हमारे यहाँ ज़्यादा मार्क्स आते हैं तो मेडिकल फील्ड में भेजते हैं, कम आए तो आर्ट्स में भेजते हैं। दुनिया में जो है ना 18,000 प्रोफेशन हैं, ठीक है मैं जो। और कैरियर के हवाले से भी बात करें तो पाकिस्तान में अब तक जो है ना मेडिकल में 80+ फील्ड है, सिर्फ मेडिकल की बात कर रहा हूँ, इंजीनियरिंग में 100+ है और बाकी दीगर फील्ड है। मैट्रिक के बाद हमारे पास एक डाइवर्स ऑप्शन है, यूनिवर्सिटी में भी है। तो इस हवाले से आप लोग जो है ना कोशिश करें अपने सीनियर से जितना हो सके मिल बैठ के अपने फील्ड के बारे में जो है ना आप लोग बड़े सीरियस होकर सोचें। फील्ड के हवाले से मेरी तो यही सजेशन है, इसमें एक बड़ी टॉपिक या बड़ी डिबेट हो सकती है, सबसे पहले आप अपने इंटरेस्ट को देख लें, ये ना देखें सोसाइटी क्या डिमांड करती है, आपके फैमिली क्या डिमांड करते हैं, ठीक है मैं जो, या आपके दोस्त आपको क्या कहते हैं, या ट्रेंडिंग एक हमारी चीज़ होती है ना, इसमें स्कोप है, इसमें दो जरे, इन चीज़ों के पीछे बिल्कुल ना जाएं आप लोग। सबसे पहले देखेंगे इंटरेस्ट पूछिए, क्योंकि जो लोग अपने जो प्रोफेशन को अपने पेशन के साथ चूज करते हैं ना, वो ज़िंदगी में फिर कभी नहीं थकते, फिर वो कामयाब हो जाते हैं। अदरवाइज ये ना हो कि आप लोग गलत फील्ड में चले जाएं किसी के कहने पे, बाद में इतना पछताएंगे ना। मेरे सामने दर्जनों स्टूडेंट्स अपनी डिग्री छोड़ चुके हैं सिर्फ इसी वजह से गलत फील्ड सेलेक्ट किया था। तो इस हवाले से अपने पैशन देख लें, इंटरेस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अपनी पर्सनैलिटी देखें, यार मैं किस लिए बनाऊँ। यार कासिम अली शाह की एक स्पीच में वो कहते हैं कोई दुनिया में जो है ना 18 या 36 टैलेंट है, और हर किसी में कोई ना कोई टैलेंट है, तो उस टैलेंट को देखें यार मेरे अंदर कौन सी टैलेंट खुदा ने मुझे दी भी है। तो उस टैलेंट को आप देखें, लोगों से मिलें, ठीक है मैं जो सीनियर से मिलें, देखें यार मुझ में ये टैलेंट है, तो मतलब दी वापस फिल्मा। और वो लाजमी नहीं है आप किसी जो है ना मतलब डॉक्टर इंजीनियरिंग ही फील्ड में जाए, बहुत सारे फील्ड्स हैं, वसी है, एक डाइवर्स एक टॉपिक है। तो इस हवाले से सीनियर से मिल के ना बड़े सीरियस हो के आप लोग फील्ड को सिलेक्ट कर लें। यकीनन अलमुर्तज़ा बॉयज़ हॉस्टल्स के बारे में सुना था, और अफाकी उस्ताद जैसे और फैजी भाई
जैसे मालिम आप लोगों के साथ है, खुशकिस्मत समझता हूँ। मैं कुछ चीज़ पेश करना चाहूँगा यहाँ पर कि तिलावत करदा आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, लक़द खलक़ना अल-इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। अल्लाह ताला ने आपको बेहतरीन शे बना के पैदा किया है। तो और डॉक्टर साहब ने डिटेल में बताया, उस पर मैं कुछ चीज़ ऐड करूँगा। खुद ही को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले खुद ही को जानने की ज़रूरत है। हमें हर किसी में कोई ना कोई टैलेंट छुपा हुआ है, हर किसी के अंदर कोई अलग से चीज़ है जिसको हमें जानने की ज़रूरत है। सोचना चाहिए कि मुझ में वो क्या कौन सी चीज़ है। अभी आप तमाम घर बार छोड़ के फैमिली से दूर हॉस्टल में रह रहे हैं, तो मकसद क्या है? खुद ही को पहचानने के लिए यहाँ पर तशरीफ लाए। खुद ही को ज्यादा नहीं, दिन भर सोचने की जरूरत नहीं। जब आप सोते हैं या 5 मिनट 2 मिनट 30 सेकेंड आप 24 घंटे में से सोचें, तब आपको पता चलेगा मुझ में क्या है। अब सबसे पहले आप ये बात नोट रखें, किसी पर नुक्ताचीनी करनी हो, खूबी खामी बयान करना है, तो अपने गला नजर नहीं आएंगे बल्कि दूसरे के गले नजर आएंगे। जागने की जरूरत हमें अपने गले में, खुद ही में जागने की जरूरत है। खुद ही जब आप पहचान लोगे मुझ में क्या चीज है। माशरे के लोग कहते हैं ना कि माशरा इस साइड में, इस समय चल रहा है, उस साइड में चल रहा है, ये ट्रेंडिंग है। ट्रेंडिंग को फॉलो नहीं करना है। आपके अंदर जो अहसन तकवीम है उसको फॉलो अप करना है, मुझ में क्या चीज़ है। लाजमी नहीं है कि मेडिकल, कंप्यूटर साइंस, इंजीनियरिंग के अलावा डॉक्टर साहब ने कहा 18,000 प्रोफेशन है, शोभा है, उन है अभी सिक्के इम्तिहान और भी है। इसी रोज शब ने उलझ करने रह जा कि तेरे सामने आसमां और भी है। वाह, तो बाकी सारे चेयरमैन साहब, सदर साहब से हिंद है ना, इतना ना थोड़ा सा बल्कि ग्राउंड रियलिटी जो मैंने खुद ऑब्जर्व किया है एज अ स्टूडेंट। अभी फिलहाल मैं मिता हूँ मोहम्मद रियाजी और वहाँ यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान BS टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट में। तो थोड़ा सा मेरे ऊपर जो गुजरा है मैं इतना बस 2 मिनट 2 पॉइंट के साथ मैं चला इसको अख्ताम करूँगा। अभी वाइस चेयरमैन साहब ने, प्रेजिडेंट साहब ने जो आपको मोटिवेशन दी है उसमें पता है क्या होता है, आप 3 दिन तक 4 दिन तक इतना मोटिवेट, बिल्कुल मोटिवेटेड करते हैं कि बस ठीक है मैंने ये करना है, बस मैंने कर गुजरना है। हो सकता है आप 2 घंटा ज़्यादा पढ़ते हों इसी मोटिवेशन, लेकिन इस मोटिवेशन को सस्टेन करना, इस मोटिवेशन को आप आगे तक इसको बरकरार कैसे रखा जाए, ये एक बड़ा पॉइंट है, क्योंकि हम अपने ज़माने में भी इसको फेस कर चुके हैं। इसकी बड़ी एग्जाम्पल ये है कि मेरा जो सबसे बड़ा, मेरे 2 बड़े भाई हैं, सबसे पहला